हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे व्हाट्सएप पर। देखिए, जैसे हम स्टेटस में आते हैं और किसी स्टेटस पर क्लिक करते हैं, प्ले करते हैं, तो देखिए साउंड नहीं आ रहा है। देखिए साउंड बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। तो कैसे इसे ठीक करेंगे? तो इसे ठीक करने के लिए सबसे पहले देखिए व्हाट्सएप ऐप पर टैप करके रखना है, लॉन्ग प्रेस करना है। तो यहाँ पर इस तरह से ऐप इन्फो का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक कर देना। तो यहाँ पर आ जाएंगे, यहाँ देखिए फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप कर देना। फिर थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना। फिर नीचे क्लियर कैच का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना। फिर आना है बैक होम स्क्रीन पर और अब देखिए प्ले स्टोर को ओपन कर लेना और यहाँ पर देखिए सर्च करना है व्हाट्सएप। तो व्हाट्सएप ऐप यहाँ पर आ जाएगा, इस पर क्लिक कर देना। देखिए चेक कर लेना, यहाँ पर अपडेट आया रहेगा तो इसे यहाँ से अपडेट कर लेना। फिर आना है बैक होम स्क्रीन पर और अब देखिए व्हाट्सएप को ओपन कर लेना और अब स्टेटस वीडियो पर क्लिक करेंगे तो तुरंत ही साउंड आने लगेगा। तो देखिए इस तरह आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। अगर इतना करने के बाद भी कोई प्रॉब्लम आए तो आप अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लें। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।